तो गाइज आज हम देखने वाले हैं कि क्या ऑटो ट्यून से एक नॉर्मल सिंगर एक प्रोफेशनल सिंगर बन सकता है नहीं। और इसको टेस्ट करने के लिए आज हम ऑटो ट्यून को अप्लाई करने वाले हैं एक प्रोफेशनल सिंगर के वोकल से लेके हमारी पड़ोस वाली आंटी के वोकल्स के ऊपर, और देखते हैं कि क्या हमारी पड़ोस वाली आंटी का बचपन का सपना पूरा हो पाएगा या नहीं। तो फटाफट से शुरू करते हैं। तो गाइज अब हम आ चुके हैं हमारे प्रो सिंगर के पास। आप प्रो, इसकी क्या गारंटी है? ये तो गा के ही पता लगेगा। तो गा के ही पता लगेगा, चेक करूंगा मैं अच्छे से, ठीक है। डन। तो गाइस अब शुरू करते हैं हमारे प्रोफेशनल सिंगर अभिषेक की रिकॉर्डिंग। तो अभिषेक कौन सा गाना गाओगे? मोहित चौहान का एक तुमसे ही, वो वाला ट्राई करते हैं आज। तो फटाफट से उस गाने को डाउनलोड कर लेते हैं। पता है लिरिक्स, पता है, लगता है इनको इसके सेपरेट स्टेम्स कर लेते हैं फटाफट से। ये कैरेगरी था शायद। कैरियोके। अच्छा, आप तो स्मार्ट हो, पहले से ही कैरियोके लेकर आए हैं, घर से लेकर आए हैं। लगता है गाइस कोई प्लानिंग चल रही है इनकी। तो फटाफट से शुरू करते हैं। आप कभी गए इंडियन आइडल में? नहीं। हाल गाना गीत प्रस्तुत करने से पहले आप कुछ कहना चाहेंगे? बस मैं यही कहना चाहूँगा कि दोस्तों आज मैं गाने जा रहा हूँ संगीत इसका नाम है तुमसे ही। जयकारा शेरावाली माँ, बोलो जय दरबार की जय। तो गाइज अब हम करते हैं हमारी रिकॉर्डिंग स्टार्ट। और क्या बताएं, ऑलरेडी एक प्रोफेशनल सिंगर है, बट इनकी वॉइस देखते हैं कि कैसे साउंड करती है। देख ही लेते हैं आज। ना है ये पाना, ना है ये पाना, ना होना ही है तेरा, ना होना जाने। ओ सॉरी। शाबाश मेरे शेर। गाइस थोड़ा डर लग रहा है, तो बहुत ज्यादा तगड़ा कर रहे हैं। एक और टेक देना आपको। हे भगवान तेरी लीला अपरंपार है। फाइनली हमने हमारे प्रोफेशनल सिंगर की वॉइस को रिकॉर्ड कर लिया और अब देखते हैं कि ऑटो ट्यून के बाद इनकी वॉइस किस तरीके से साउंड करती है। ना है ये पाना, ना होना ही है तेरा, ना होना जाने क्यों होना ही है। तुमसे ही ये दिन होता है, तुमसे ही शाम आती है, तुमसे ही जिंदगी कहलाती है, हर घड़ी सांस आती है, तुमसे ही ना है ये पाना, ना होना ही है तेरा, ना होना जाने क्यों होना ही है। तो गाइस जो नेक्स्ट सिंगर है वो है वर्ल्ड के टॉप प्रोड्यूसर। वो इतने फेमस है कि लोग धरती के बाहर भी उनको जानते हैं, और वो मैं हूँ। तो फटाफट से मेरी वॉइस को रिकॉर्ड करते हैं और देखते हैं कि क्या मैं गाकर एक प्रोफेशनल सिंगर को बीट कर पाता हूँ या नहीं कर पाता। देखते हैं। अच्छा देखते हैं, ठीक है, देखते हैं ना, फिर जल्दी आओ। समझ गया। तो दोस्तों सिंगिंग करने से पहले अगर आपने कभी लाइफ में माइक्रोफोन के साथ ये नहीं करा, हाल बेस तो लेट्स स्टार्ट। तो मैं लेने वाला हूँ एक बहुत ही बेहतरीन गाना मित्रास का, अखियां। हाँ अखियां में लाले
कि आंसू भी ना आवे। यस, लेट्स गो। जग सारा फेरे आ मैं तुझसे ना कोई पावा, मेरे दिल में आवारा तेरे दर पे कहाँ से आवा, आँखियाँ मिला ले कि आंसू भी ना आवे, आँखियाँ मिला ले कि आंसू भी ना आवे। गाइस दूसरों को आंसू आए ना आए, हमें बहुत आंसू आ रहे हैं गाते हुए। आँखियाँ मिला ले कि आंसू भी ना आवे, आँखियाँ मिला ले कि आंसू भी ना आवे। जग सारा फेरे आ मैं तुझसा ना कोई पावा, मैं दिल था आवारा तेरे दर पे कहाँ से आवा, आँखियाँ मिला ले कि आंसू भी ना आवे, आँखियाँ मिला ले कि आंसू भी ना आवे। तो गाइस फाइनली आ चुके हैं हम वैभव के घर में, और वैभव हमेशा जब भी हम पंजाबी गाने सुनते हैं वो गा ही रहा होता है। तो आज देखते हैं कि क्या हम उसको ऑटो ट्यून लगा के एक सिंगर बना पाते हैं या नहीं। तो लेट्स गो, चोरी छुपे चलेंगे गाइस। गाइस ये रे वैभव। तो गाइस वैभव है हमारे पड़ोसी जो कि सीए परस्यू कर रहे हैं। निर्लज्ज, तू फिर आ गया। पढ़ रहे हैं तो क्या नाचो मैं। हेलो वैभव, कैसे हो? बहुत बढ़िया, आप बताओ। क्या बताओ वैभव, सपना है सिंगर बनने का? हाँ जरूर है भाई, बने। तो अब क्या प्लान है? गाना गा के दिखाऊंगा। दिखा रहे हो? पक्का। तो दोस्तों शुरू करते हैं और फटाफट से गाना लोड करते हैं। तो कौन सा गाना गाओगे बताओ? भाई चीमा भाई का जो सा बोलोगे वो सा गा दूंगा। आप पंजाबी गानों के फैन हो है ना? हाँ जी। आज फोड़ ही देते हैं, देखो आज आपको रिकॉर्ड कर ही देते हैं। डर तो नहीं रहे? मैं भी किसी माइक करता। आप ये माइक लगा लो, चीमा भाई का गाना डाउनलोड कर लेते हैं। तो गाइस फाइनली हम गाने को डाउनलोड कर चुके हैं और हमारी बीट भी लोड हो चुकी है, और फटाफट से अब एक काम करते हैं, वोकल्स को करते हैं बंद, बीट को सुनकर देखते हैं। इसमें नहीं आया ना अभी, आ गया ये वाले में आ गया। तो वैभव बहुत सिंपल स्टेप है, मैं आपको ये हेडफोन पहनाने वाला हूँ, ठीक है? और ये एक मैं माइक्रोफोन यूज करने वाला हूँ। तो गाना गाने से पहले आपकी आखिरी इच्छा कोई? बस फाड़ देना ही मैंने गाने। बस आपको टॉप पे पहुंचाना है, आ जाओ। 1 2 3 जस्ट गा दो। शीशे डोन करो दिया ने हंस हंस दिया। तो मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताता हूँ, आपको डायरेक्ट ऐसे नहीं गाना। मैं बीट प्ले करूंगा, आपको बीट सुननी है, आपको उसके साथ वोकल भी हल्के हल्के प्ले करूंगा मैं, और उसको सुनकर आपको इस पे गाना है। बस ठीक है। ठीक है, आ जाओ। जब वोकल स्टार्ट हो जाएंगे उसी टाइम स्टार्ट कर दो ना। हाँ। शीशे डाउन कर बोंदियां ने हस हस होंदियां ते पुछन स्लैंग विच किवें आ लेबलां चो लेबल ब्लू सोनिए नी जदों पीने आ ते पानी वांगू पीने आ 40 किल्ले आ दी खेती है जे ठेके उत्ते दित्ती मुंडे सोनिए पंजाब दे जाए ने लोकी तां मंगाउंदे अफगान तो अफीम असी बूटे कैलीफोर्निया लाए ने ओ लोकी तां मंगाउंदे अफगान तो अफीम असी बूटे वैनकूवर च लाए ने। यस, आप बन चुके एक टॉप सिंगर। मैं बता रहा हूँ आपको, बस आपकी सारी प्रोसेसिंग मैं संभाल लूँगा। ठीक है।
गाइस आई एम देयर फॉर हिम। कैसा लगा गाकर? भाई बहुत मजा आया। एंड वाला टेक बढ़िया था ना? हाँ सबसे अच्छा वो लगा। और क्या क्या लगा? क्या कुछ तो लगा होगा? बस स्टार्टिंग में थोड़ा सा होता है कि घबराहट हो रही है, लेकिन एक दो टेक के बाद अच्छा लगता है कि हाँ भाई मैं गा सकता हूँ, बढ़िया कर सकता हूँ। इसका मतलब गाइस प्रैक्टिस से कोई कुछ भी बन सकता है, am I right? ये बात सही है। और गाइस ये जल्दी सीए बनने वाले हैं, तो अगर आप बहुत फेमस सिंगर बन जाओगे और आपको अकाउंटेंट की जरूरत होगी तो कॉन्टैक्ट डेवो। शीशे डॉन कर बोंदियां ने हस हस आउंदियां ते पुछन स्लैंग विच किवें आ लेबलां चो लेबल ब्लू सोनीए नी जदों पीने आ ते पानी वांगू पीने आ 40 किल्ले दी खेती है जे ठेके उत्ते दित्ती मुंडे सोनीए पंजाब दे जाए ने लोकी दा मंगाउंदे अफगान तो अफीम असी बूटे कैलीफोर्निया लाए ने ओ लोकी दा मंगाउंदे अफगान तो अफीम असी बूटे वैनकूवर चलाए ने। तो गाइज अब चलते हैं हमारे नेक्स्ट सिंगर के पास, जो कि हमारे पड़ोस वाली आंटी। तो फटाफट से देखते हैं कि वो कहाँ है घर में, क्योंकि मुझे को भी नहीं पता वो कहाँ है। लेट्स गो। आंटी तो किचन में भी नहीं है, कहाँ पर है आंटी? गाइज आंटी मिल ही नहीं रही। ओ फाइनली गाइज आंटी मिली। आपको बचपन से लाइक कौन सा गाना गाने का मन है? कौन सा गाना गाना चाहते हो आप? भाई मेरे को तो डांस अच्छा लगता है करना। ये वाला? तो गाइस फटाफट से इस गाने को डाउनलोड करते हैं और देखते हैं कि क्या हम हमारी पढ़ाई से आंटी के बचपन का सपना पूरा कर पाएंगे या नहीं। लेट्स गो। कर पाएंगे। ये कौन है? झुक के रहना पड़ेगा मेरे आगे। तो आप ये जो गाना गा रहे हो ना, आज मैं इस गाने को पूरा करके आपको फाइल भेजूंगा, आप अंकल को सरप्राइज करना है। आज डन हो जाए ये चीज। हाँ इसकी खींच ले, ये तो स्मार्ट लग रहा है। गाइस कब डाउनलोड होगा गाना, कब हम बना पाएंगे आंटी जी का जो सपना है बचपन का, उसको पूरा कब कर पाएंगे? ये सब क्या देखना पड़ रहा है? हम तुम्हें चाहते ऐसे। ये लाइन याद है आपको? गाइस अब जाके जान में जान आई, थोड़ा तब से डर लग रहा था कि आंटी से डांट खानी पड़ सकती है। मक्कू लेट्स डू इट। 1 2 3। तुम्हें चाहते हैं ऐसे। हम तुम्हें चाहते हैं ऐसे, मरने वाला कोई। तो गाइस देखते हैं कि क्या हम अपने पढ़ाई से आंटी को एक प्रोफेशनल सिंगर बना पाएंगे या नहीं। हम तुम्हें चाहते हैं ऐसे। हम तुम्हें चाहते हैं ऐसे, मरने वाला कोई। मरने वाला कोई जिंदगी चाहता हूँ जैसे। हम तुम्हें चाहते हैं ऐसे। तो गाइस कमेंट करके बताओ कि क्या बिना ऑटो ट्यून के भी कोई सिंगर बन सकता है या नहीं।